आज हवाओं में वो सरसराहट नहीं है। ध्रुव तारा भी धुंधला पड़ गया है। ऐसा लग रहा है जैसे आसमान की आंखें बंद हो रही हैं। अगर ये सितारे बुझ गए तो दुनिया केवल अंधेरे में नहीं बल्कि अनंत सन्नाटे में खो जाएगी। रामू, ब्रह्मांड की आदि वीणा का एक तार टूट गया है। रामू, अगर वह नहीं जुड़ा तो सृष्टि का सारा प्रकाश हमेशा के लिए सो जाएगा। मेरी हर धुन हजारों गुना तेज होकर वापस हम पर ही हमला कर रही है। यहाँ शोर ही मेरा दुश्मन है। रामू रामू, यहाँ तुम्हारी आवाज ही तुम्हारा काल है। जो गाओगे वही पत्थर बनकर तुम्हें कुचलेगा। यहाँ संगीत मौत है। शोर हमेशा सत्य को दबा देता है। अगर यहाँ मेरा गला मेरा दुश्मन है तो मैं अपने मन से गाऊंगा। संगीत सुनने के लिए कानों की नहीं, चेतना की जरूरत होती है। अब मेरी चुप्पी ही मेरा सबसे बड़ा प्रहार बनेगी। तो ये है वो आदि वीणा जिसके तारों से पूरा ब्रह्मांड बंधा है। इसका एक तार टूट गया है और उसके साथ ही सृष्टि का संतुलन भी है। रुको बालक, इस वीणा को छूने का साहस मत करो। इसका तार टूटना इस बात का प्रमाण है कि संसार अब संगीत के लायक नहीं रहा। नफरत और शोर ने इसके सुर बिगाड़ दिए हैं। नहीं, जब तक एक भी दिल में दया और एक भी बांसुरी में फूंक बाकी है, ये संसार संगीत के लायक है। मैं अपनी अनंत वंशी की सारी ऊर्जा इस वीणा को समर्पित करता हूँ, चाहे मेरा अस्तित्व मिट जाए। जागो हे सप्तऋषियों, जागो हे आकाश गंगा की लहरों, अपनी लय वापस पाओ। यह राग किसी एक का नहीं, हम सबका है। रामू, कल रात सितारे फिर से चमक उठे। तुमने क्या किया? मैंने कुछ नहीं किया, बस ब्रह्मांड को उसकी भूली हुई धुन याद दिला दी। याद रखना, असली संगीत बाहर के शोर में नहीं, हमारे भीतर के मौन में बसता है। जब तक हम शांत हैं, हम सुरक्षित हैं।